Hi friends, this is Manmohan Gupta from Vidyamandir Classes. Today is 5th of September, a very important day for someone who is involved in teaching. So I wish everyone who is watching this video and who is teaching, you know, to his students or brother, sister or peers, Happy Teacher's Day. And I also take this opportunity to wish all the people who taught me in my life, my school teachers, my college teachers, my brothers who taught me most of the stuff I know, and then you know, my family, my friends, with, from whom also I learned a lot of stuff in life. So this is a very special day, I would say. So agar aapke bhi teachers hain to main bhi kahunga ki, you know, jaise aap Father's Day manate hain, aap Mother's Day manate hain, aap usi tarah se, this is kind of a, you know, a day which you should take this opportunity to thank to all the people from whom you have learned something in life. Aur aaj main ek question jo mere se kai baar mere students poochte hain aur kai baar jo friends hain, jo itne close friends nahi hain, wo poochte hain, jaise ki aap ke, how did you enter into you know, teaching, ki aap IIT se nikal ke aap teaching mein kaise aaye, as per, like, you know, and also kuch log unko pata hai ki main, I'm also involved with a software company. I co-founded a software company in 1996, Nagaro Software. To kaise aap software bhi kar rahe hain aur teaching bhi kar rahe hain, so how you entered into teaching, how you become a teacher? I'm a math teacher by profession and teaching math from almost 23 years. So I'll tell you, you know, teaching runs in our family. I have two brothers, so they also teach in Vidyamandir. They started Vidyamandir in 1988, I would say, and I was a first student. I was a, you know, a student of the first batch, I guess. Yeah. So wo mujhe padhate the 11th 12th mein, aur mere father bhi was assistant professor in Merit University, and jab wo apni MSc kar rahe the to, you know, ki unko bhi, you know, they used to teach his MSc class while doing MSc. Unke professor ne bhi unko opportunity di ki aap padhao क्लास के अंदर, एमएससी क्लास में, एमएससी के अपने स्टूडेंट, अपने फ्रेंड, अपने क्लास में ही बच्चों को पढ़ाते थे. एंड समथिंग सिमिलर हैपेंड विद मी व्हेन आई वाज इन 12th ग्रेड, बिकॉज आई यूज्ड टू बी ऑलवेज अहेड विद द सिलेबस. तो मैंने अपनी क्लास में भी कुछ टॉपिक्स अपने पढ़ाए थे, जैसे वेक्टर्स है, 3D है, प्रॉबिलिटी है. तो मेरे जो क्लास टीचर थे, उन्होंने मुझे कहा, मनमोहन आप पढ़ाना चाहोगे, बिकॉज ही न्यू माई ब्रदर, यू नो, देवर टीचिंग, यू नो, टू स्कूल स्टूडेंट. तो and I can tell you, it was not easy to teach your class, and I had, like, it's a very tough time. So especially when your friends are sitting and you are teaching them, so it's very difficult. Some of them appreciate, some of them don't appreciate, kya hum isse kyun seekhe. So that was a old time. So when I went to IIT in 1990, and I did my electrical from IIT Delhi. So while I was in IIT, I was involved with them in the classes, not teaching, but as a, you know, as I was helping them setting up the things, helping my brother setting up the rhythm of the classes, doing other stuff which is not teaching. But when I came out of the college in 94, so that was a time I had few job offers, but not those kind of jobs which people get nowadays. So itne lucrative jobs nahi hote the us time, because multinational companies nahi thi. So I decided to join my brothers in Vidyam of the classes. So wahan se meri journey shuru hui. तो पहले 94 एंड 95 आई वॉज, यू नो, सॉल्विंग डाउट्स, आई वॉज टेकिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग क्लासेस. बट 1996, यू नो, वॉज अ टाइम व्हेन आई स्टार्टेड टीचिंग द फर्स्ट बैच एज अ फुल फ्लेज मैथमेटिक्स टीचर. तो यहाँ से मेरी जर्नी शुरू हुई. एट द सेम टाइम 96 में मैंने अपने कॉलेज फ्रेंड के साथ आई को फाउंडेड नगारो सॉफ्टवेयर. सो आई वॉज डूइंग बोथ द थिंग्स टुगेदर. द सॉफ्टवेयर वॉज अ प्रोग्रामर. आई कोडेड लाइक मोर देन 15 ईयर्स इन माई लाइफ, एंड देन आई मूव इन टू मैनेजमेंट पोजिशन. बट फॉर टीचिंग आई स्टिल टीच मैथमेटिक्स. आई एम सो मच पैशनेट अबाउट टीचिंग. तो ये जो टीचिंग का जो एक नशा है, पैशन है, वो शायद जो टीचर हैं वो समझ पाएंगे, जो स्टूडेंट्स भी हैं जो अपने ब्रदर सिस्टर को पढ़ाते हैं या अपने दोस्तों को पढ़ाते हैं या जिनमें एक उनको थ्रिल आता है पढ़ाने का, तो वो समझ पाएंगे कि ये नशा है टीचिंग का. तो दैट्स हाउ, यू नो, आई स्टार्टेड माई जर्नी एज अ टीचर अराउंड 1996, एंड सिंस देन आई एम स्टिल टीचिंग मैथमेटिक्स फॉर 11th एंड 12th ग्रेड स्टूडेंट्स. तो मुझे मेरे स्टूडेंट जब कॉलेज जाते हैं, कई बार कहते हैं कि आप कॉलेज का भी, यू नो, कोर्स रिकॉर्ड कर दो या पढ़ा दो, तो बट हार्डली आई गेट टाइम टू, यू नो, गो इन टू दैट स्टफ विच आई एम टोटली आउट ऑफ टच. बट द टाइम विल कम एंड आई विल ट्राई टू डू समथिंग.
So on this very special day, that is Teachers' Day, I would like to give a message to those who are teaching and who are young teachers, or who might be teaching, you know, in their life, in future, not maybe a professional teacher, but as a, you know, कि जैसे लोग कॉलेज में प्रोफेसर की हेल्प करते हैं, या जब आप एमएस करने जाओगे, पीएचडी करने जाओगे, तो प्रोफेसर आपको वहाँ पे टीचिंग असिस्टेंटशिप करनी पड़ती है, आपको प्रोफेसर क्लास में देगा, जाके डाउट सॉल्व करो, बच्चों को पढ़ाओ. तो कहीं ना कहीं आप टीचिंग से इन्वॉल्व होंगे, आप कॉर्पोरेट ज्वाइन करेंगे, वहाँ भी आपको कई बार कुछ ना कुछ क्लासेस या लेक्चर्स लेने पड़ते हैं. तो मैसेज आई वॉन्ट टू गिव यू, आई वॉन्ट टेल यू थ्री थिंग्स, यू नो, टू बी ए सक्सेसफुल टीचर. तो एक पहले तो जैसे आप मान लो एक चीज़ है, जैसे मैं मैथ है, सेम चीज़ पढ़ा रहा हूँ, ज़्यादा चेंज नहीं हुआ सिलेबस में फ्रॉम लास्ट 23 इयर्स, एंड एवरी ईयर आई टीच मल्टीपल ग्रुप्स, सेम बात. कोई कैलकुलस चेंज नहीं हुआ है, कोई ट्रिगोनोमेट्री चेंज नहीं हुई है, कोई क्वाड्रेंटमेट्री चेंज नहीं हुई है. तो जब आप पढ़ा रहे हैं तो आपको ये ध्यान रखना पड़ता है कि आपके लिए वो पुरानी चीज़ है. आप हो सकता है बोर हो गए पढ़ाते पढ़ाते, बट जस्ट थिंक फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द स्टूडेंट्स हु आर अंडरस्टैंडिंग, हु आर बींग एक्सपोज टू दीज थिंग्स फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम. तो उनको इंटरेस्ट बिल्ड करना है सब्जेक्ट के अंदर, टॉपिक के अंदर. तो आपको ऐसे पढ़ाना है कि जैसे मतलब उतना मज़ा दिला के या मज़े लेके या उतना एनर्जी और पैशन है कि बच्चों को थ्रिल आए. तो ये ध्यान रखना है कि नहीं कि मोनोटनस हो गया, बोरिंग हो गया, आप बस आके अपना पढ़ाया, आप निकल गए. तो आप डोंट माइंड, बट लाइफ में ऐसे आप कॉलेज जाएंगे या कॉलेज में होंगे आप, या यू कम अक्रॉस सो मेनी टीचर्स, यू नो, जिनको मतलब दे आर ग्रेट, आई वुड से ग्रेट ग्रेट प्रोफेसर, सो मच नॉलेजेबल एज वेल एज गुड टीचर ऑल्सो. लेकिन वो पढ़ाने का उनका स्टाइल रहता है कि बच्चों को इंटरेस्ट नहीं है तो हम क्यों पढ़ाएं. सो आई से फ्रॉम अदर पॉइंट ऑफ व्यू कि आप पैशन से पढ़ाएंगे तो बच्चों को भी इंटरेस्ट आएगा. बट दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी. बट येस, यू हैव टू थिंक एज इफ स्टूडेंट्स आर, यू नो, एज इफ यू आर टीचिंग फॉर द फर्स्ट टाइम. यू हैव टू पुट इन सेम पैशन एंड एनर्जी. द सेकेंड थिंग इज कि लेवल ऑफ टीचिंग. आई हैव सीन, यू नो, व्हेन आई वाज इन आईआईटी, यू नो, दे वर लाइक द ऑल दीज जीनियस प्रोफेसर, सम ऑफ देम आई वुड से दैट पढ़ाते मतलब बहुत जीनियस थे. लेकिन जब पढ़ाते थे ऐसा पढ़ाते थे कि जैसे कि मतलब यहाँ से भी नहीं, इतना ऊपर से जा रहा है, क्योंकि इतना दे वर सो इंटेलिजेंट. तो उनका पढ़ाने का स्टाइल भी वही था. लेकिन मेरा ये होगा कि आप, यू माइट बी वेरी वेरी ब्राइट, यू माइट बी जीनियस, बट यू हैव टू सी हाउ द सी योर टीच अकॉर्डिंग टू द स्टूडेंट्स, you know, sitting in front of you. They might be bright students, then you have to bring up to that level. You have to bring the speed and the complexity you touch in the class should be according to that. But agar students bright nahi hain, I will say ki jinko thoda samajhne mein time lagta hai, to aapko level speed us aap se karni padegi. Dheere dheere build karna hota hai. Achanak aap aise mushkil concept aise un pe fetchne lagenge to clean board ho jayenge, unka interest khatam ho jayega class se. To dheere dheere build karna padta hai. To us point of view se apni audience dekh ke, apne students dekh ke, aapko apne अपना जो कंटेंट है उसको ऑन द फ्लाई मॉडिफाई करना है, अपनी स्पीड को वहाँ इस तरह से चूज़ करना है, किस पे कितना स्ट्रेस देना है. तो वो आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है. एंड देन फाइनली द थर्ड थिंग विच आई से, यू नो, कि जैसे मुझे लगता है कि मैं कहता हूँ मतलब, यू नो, कि जैसे पढ़ाते टाइम एक होता है कि आप माइंड से सोचो, आप पढ़ा रहे हैं, मुँह से बोल रहे हैं, तो ये टीचिंग हो गई. बट मैं कि होना ये चाहिए कि टीचिंग यहाँ से नहीं होनी चाहिए. माइंड तो इन्वॉल्व होगा, वो यहाँ से होनी चाहिए टीचिंग. आवाज़ भी आपके ऐसे अंदर से आनी चाहिए. कोशिश करनी है, कोशिश से होगा. अगर जो आप कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं तो थोड़ा कोशिश करो. क्योंकि जैसे आपने देखा जो म्यूज़िक है, पीपल हु प्ले म्यूज़िक, दे टोटली गेट इन्वॉल्व इन टू दैट, खो जाते हैं उसके अंदर. ऐसी स्पोर्ट्स में लोग खेलते हैं, स्पोर्ट्स में कुछ नहीं, बिल्कुल टोटली उसमें इन्वॉल्व हैं स्पोर्ट्स के अंदर. तो टीचिंग भी ऐसे ही, अगर आप उस पैशन और एनर्जी से पढ़ाएंगे तो आप रियलाइज़ करेंगे कि यू आर इन डिफरेंट प्लेन, यू आर इन डिफरेंट जोन. बिल्कुल आप, यू नो, कहीं और चले गए, नशे में चले गए पूरे. वो तो वो फील होगा आपको कि यहाँ से टीचिंग हो रही है, यहाँ से नहीं हो रही है. सो जस्ट कीप इन माइंड गाइज, एंड इफ यू आर अ स्टूडेंट, सो आई वुड से, यू नो, जस्ट विश हैप्पी टीचर्स डे योर टीचर्स. हो सकता है आपको टीचर पसंद भी ना हो, बट इट्स ओके. एवरी टीचर प्ले अ वेरी डिफरेंट रोल इन एवरीवन्स लाइफ. So you always, you know, come across good teachers, you always come across bad teachers, but try to, yeah, but you need to, you know, feel that, you know, their teachers are important in everyone's life. Thank you so much.